हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। एंड आज मैं आपके साथ कुछ ऐसी चीज़ें शेयर करना चाहती हूँ जो बच्चे के कोल्ड एंड कफ़ के लिए बेस्ट है। इफ़ अगर आपके बच्चे को कोल्ड एंड कफ़ है एंड आप सिर्फ कफ़ सिरप ही अपने बच्चे को प्रोवाइड कर रहे हैं, सो आप घर पे ही कुछ ऐसी चीज़ें बना के दे सकते हैं जो बच्चे के लिए एकदम हेल्दी भी है, प्लस बच्चे के गले को राहत भी मिलेगी। सो आइए देखते हैं इस रेसिपी को कैसे बनाते हैं। एंड प्लीज़ वीडियो के एंड में मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच एंड प्लीज़ कीप वॉचिंग। तो मैंने इसे बनाने के लिए तुलसी पत्ता, अदरक और जैगरी पाउडर का यूज़ किया है। तुलसी पत्ता और अदरक को मैं अच्छे से कूट लूँगी ताकि मैं इसका जूस निकाल पाऊँ। इसका जूस मैंने पहले से निकाल के रखा है, तो मैंने इसका वीडियो नहीं बनाया। देन उसके बाद मैंने कढ़ाई को गरम किया। कढ़ाई गरम होने के बाद मैंने इसमें 2 स्पून जैगरी पाउडर का यूज़ किया है। जैगरी पाउडर को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें मैंने 2 स्पून जूसेस डाले हैं, अदरक, तुलसी पत्ता और अदरक का। देन इसको अच्छे से मिक्स किया। जब तक ये गाढ़ा नहीं हो जाएगा तब तक हम इसको हिलाते रहेंगे। आप देख ही सकते हैं इसका कलर थोड़ा डार्क डार्क सा होने लग गया एंड ये थोड़ा स्टिकी स्टिकी सा लग रहा है। तो मैं इसको एक जो आइसक्रीम की स्टिक्स होती है उसमें मैंने उसको रख दिया। देन टॉफ़ी ऐसे तो मैं हाथ में नहीं सकती, गरम है। आज स्पून में, स्टील का स्पून में बहुत ज़्यादा गरम लगता है, तो इसमें ठंडा भी बहुत जल्दी हो गया। और ये अब जब सूख जाएगा तभी देना बच्चों को। देन अभी देख सकते हैं मेरे शियांश को मैंने पकड़ाया, उसने पहले देखा, देन उसने उसको बहुत अच्छे से खाया, उसको पसंद आया। तो आप भी अपने बच्चों को दे सकते हैं घर पे बना के, एक बार ट्राई करिए आपके बच्चे को पसंद आता है या नहीं। बट ये अच्छा है कोल्ड एंड कफ के लिए। इसमें थोड़ा सा तीखापन भी है जो बच्चे के गले के लिए भी अच्छा है और उनको ज़्यादा तीखा भी नहीं लगेगा और थोड़ा मीठा भी है। मेरी वीडियो देखने के बाद प्लीज़ मुझे बताइएगा कमेंट में आपको ये वीडियो कैसा लगा, और अगर कोई भी इसमें कुछ कमी है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा। एंड थैंक यू सो मच एंड कीप वॉचिंग।